नमस्कार। आज़ादी का अमृत महोत्सव के सिलसिले में हमने जो एक एकल काव्य पाठ की श्रृंखला आरंभ की है, उसी श्रृंखला का एक महत्वपूर्ण पृष्ठ हम समर्पित कर रहे हैं एक ऐसे साहित्यकार के नाम जिसने ज़िंदगी में लगभग 3 दशक से भी ज़्यादा समय पढ़ने पढ़ाने में लगाया, और उनका जो मुख्य आधार है वो लोक साहित्य और लोक संस्कृति रहा, और इसके साथ साथ ही काव्य लेखन भी। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि जहाँ तक मेरी स्मृति मुझे गवाही देती है इस बात की कि वो इन्हें गिने उन साहित्यकारों, उन 5 या 10 साहित्यकारों की जो प्रथम पंक्ति है उनमें शामिल हैं, जिनके नाम पर अकादमिक क्षेत्र में सर्वाधिक अध्ययन और अध्यापन का एक कीर्तिमान है। संतराम देशवाल की मैं बात कर रहा हूँ, आप समझ गए होंगे। तो ये वैसे भी हरियाणा में हरियाणा साहित्य अकादमी हो, या संस्कृति और कला अकादमी हो, या फिर अन्य कुछ ग्रंथ अकादमी हो, सबकी ओर से इनकी जो पुस्तकें हैं, कृतियां हैं, उनका प्रकाशन हुआ और सदा चर्चा में बने रहे। इनका स्वागत। आपका हार्दिक आभार परमादरणीय डॉक्टर चंद्र तिरखा जी, निदेशक हरियाणा साहित्य अकादमी एवं प्रख्यात साहित्यकार, संपादक व जाने माने जर्नलिस्ट। आपने आज़ादी के अमृत महोत्सव के पावन अवसर पर आयोजित किए जाने वाले इस अनूठे एवं विरले 75 एकल काव्य पाठ के साहित्यिक यज्ञ में मुझे भी आहुति डालने का सुअवसर प्रदान किया। आपका बहुत बहुत पुनः पुनः आभार। आज मैं हरियाणवी में अपना काव्य पाठ करूँगा। कन्नड़ भाषा है, लीजिए प्रस्तुत है मेरी कविता। मारे गांव के गोर है, मारे गांव के गोर है, जोड़ कुए के धोर है, रुखाड़ा सा सीम का, मोटा वो पेड़ नीम का, मोटा वो पेड़ नीम का, उसके तड़े बुढ़े होका पिया करते, उसके तड़े बुढ़े होका पिया करते, सबकी राम रमी लिया करते, घर सा था वो पक्षियां का, आसरा था वो हाड़ी पाड़ियां का, मोटा वो पेड़ नीम का। आउत्या ने वो गले लगाया करता, आउत्या ने वो गले लगाया करता, जाउत्या ने देख कर रोया करता, आउत्या ने वो गले लगाया करता, जाउत्या ने देख कर रोया करता, डांगर उसके तड़े बैठ जुगाड़ा करते, बालक डाड़िया ने झुकाया करते, मोटा वो पेड़ नीम का, मोटा वो पेड़ नीम का। जब छोरी सासरे जाया करती, जब सोरी सासरे जाया करती, उस नीम के लिपट कर रोधन मचाया करती, वो भी गल्या रोया करता, धीरज अपना खोया करता, मोटा वो पेड़ नीम का। उसने देखे थे सिकंदर के अरमान, उसने देखे थे सिकंदर के अरमान, सुने थे उसने नादिर शाह के भी फरमान, अंग्रेजा के जुलम भी देखे थे उसने, अंग्रेजा के जुलम भी सहे थे उसने, देखी देशभक्ता की कुर्बानी उसने, मोटा वो पेड़ नीम का। फिर उसने देश की आजादी देखी, फिर उसने देश की आजादी देखी, इलेक्शना की मारा मारी भी देखी, सरपंच का देखा उसने कड़वा त्योर, देखा उस जुल्मी का असली जोर, मोटा वो पेड़ नीम का। फिर उस मोटे नीम के कत्ल का सौदा होया, वो रोया फूट फूट कर रोया, वो रोया फूट फूट कर रोया, काटन उसने फिर मजदूर आगे, काटन उसने फिर मजदूर आगे, मजदूरा ने देख कर पक्षी कट्ठे हो गए, उन मजदूरा ने देख कर वे पक्षी कट्ठे हो गए, पक्षिया ने देख कर नीम न्यू बोलिया, उन पक्षिया ने देख कर वो नीम न्यू बोलिया, मुश्किल ते उसने अपना मुंह खोलिया, मुश्किल ते उस नीम ने अपना मुंह खोलिया, अरे पक्षियो इब त उड़ जाओ, अरे पक्षियो इब त उड़ जाओ, उड़के ने तुम अपनी जान बचाओ, उड़के ने तुम अपनी जान बचाओ। इतनी सुनके सगले पक्षी बोले, इतनी सुनके सगले पक्षी बोले, रोंत्या ने अपने अपने मुंह खोले, हम पक्षी सा
हम पक्षी सा आदमी को न्या, हम पक्षी सा आदमी को न्या, आदमी जिसे स्वार्थी को न्या, हम पक्षी सा आदमी को न्या, आदमी जिसे स्वार्थी को न्या, हमने तेरी निमोड़ी खाई से, अरे नीम हमने तेरी निमोड़ी खाई से, और गंदे करे से तेरे पात, इब धर्म मारा यो ऐसे, इब धर्म मारा यो ऐसे, जीवा ते तेरी साथ और मरा ते तेरी साथ। मोटे नीम का फिर कत्ल होया, मोटे नीम का फिर भी कत्ल होया, रुक्या कोन्या होकर रहा, रुक्या कोन्या सरेआम होकर रहा, नीम फूट फूट कर रोया, वो नीम फूट फूट कर रोया, धरती भी रोई आकाश भी रोया, पर कोई मानस ना रोया, पर कोई मानस ना रोया, मानस तो मानस से, मानस तो मानस से क्यों रोवे, मानस तो मानस से क्यों रोवे, क्यों रो के अपने आंसुआ ने खोवे, इसे कतल ते विरोध करें से, इसे इसे कतल ते विरोध करें से, इसे कतल ते वे रोज करवावे से, फिर भी वे मानस कवावे से, फिर भी वे इंसान कवावे से, मोटी निम्मा ने मार के इतरावे से, मोटे निम्मा ने मार के इतरावे से, मोटा वो नीम का पेड़। ये कविता थी। अब एक गजल देखी हरियाणवी में। प्रदूषण के दौर में, इस प्रदूषण के दौर में थोड़ी हवा बचा कर रखना, इस प्रदूषण के दौर में थोड़ी हवा बचा कर रखना, कंक्रीट के इस जंगल में गांव की बात बचा कर रखना, कंक्रीट के इस जंगल में गांव की बात बचा कर रखना, चारों ओर मचा से शोर, चारों ओर मचा से शोर, थोड़ी सी चुप्पी बचा कर रखना, थोड़ी सी चुप्पी बचा कर रखना, धड़ाधड़ लाग रे से पेड़ा ने काटन, धड़ाधड़ लाग रे से पेड़ा ने काटन, थोड़ी सी जड़ बचा कर रखना, थोड़ी सी जड़ बचा कर रखना, होण लाग रही से पानी की बर्बादी, होण लाग रही से पानी की बर्बादी, पानी की दो बूंद बचा कर रखना, पानी की दो बूंद बचा कर रखना, कदे आपसी अमन चैन ना मिट जा, कदे आपसी अमन चैन ना मिट जा, थोड़ा सा सद्भाव बचा कर रखना, थोड़ा सा सद्भाव बचा कर रखना, मानस बन गया दुश्मन मानस का, इब मानस बन गया दुश्मन मानस का, थोड़ी सी इंसानियत बचा कर रखना, थोड़ी सी इंसानियत बचा कर रखना, आपा दापी का इब आ गया जमाना, आपा दापी का इब आ गया जमाना, थोड़ा सा सबर बचा कर रखना, थोड़ा सा सबर बचा कर रखना, भ्रष्टाचार की चाले से आंधी संत, भ्रष्टाचार की आंधी चाले से संत, थोड़ा सा ईमान बचा कर रखना, थोड़ा सा ईमान बचा कर रखना, बेकदरे बना दिए हमने बुजुर्ग अपने, बेकदरे बना दिए हमने बुजुर्ग अपने, थोड़ा सा आदर बचा कर रखना, थोड़ा सा आदर बचा कर रखना, प्रदूषण के दौर में थोड़ी सी हवा बचा कर रखना, कंक्रीट के इस जंगल में गांव की बात बचा कर रखना। और अब पेश है एक नवगीत। बहुत दिना तक कुआ रोया, बहुत दिना तक कुआ रोया, बहुत दिना तक कुआ रोया, बहुत दिना तक जोहर रहा उदास, बहुत दिना तक कुआ रोया जोहर रहा उदास, बहुत दिना तक वो जब्बू कुत्ता सोया उनके पास, बहुत दिना तक वो जब्बू कुत्ता सोया उनके पास, बहुत दिना तक पीपड़ रोया, बहुत दिना तक पीपड़ रोया बरगद रहा उदास, बहुत दिना तक पिपड़ रोया बरगद होया उदास, बहुत दिना तक वो मोटा नीम रहा उनके पास, बहुत दिना तक वो मोटा नीम रहा उनके पास, गांव का छोरा गांव का बेटा बस गया शहर में, गांव का बेटा बस गया शहर में, पैसा बन गया खास, बूढ़ी माँ रहवे गांव में, शहर ना आया उसके रास, बहुत दिना तक चुराया रोया, बहुत दिना तक चुराया रोया, दादा भैया रहा उदास, बहुत दिना तक बुढ़ा खागड़ लेटा इनके पास, बहुत दिना तक बैल रोए, बहुत दिना तक बैल रोए हड़बी रहा उदास, बहुत दिना तक बूढ़ी बछिया बैठी इनके पास, बहुत दिना तक वह बूढ़ी बूढ़ी बछिया बैठी इनके पास,
गांव का बेटा बस गया शहर में, पैसा बन गया खास, बहुत दिना तक कुआ रोया जोड़ रहा उदास, बहुत दिना तक वो जब्बू कुत्ता सोया इनके पास, बहुत दिना तक वो जुब्बू कुत्ता सोया इनके पास। धन्यवाद।